Air show by Surya and Akash Ganga teams of Indian Air Force near Sabhaya Taid War, JP Ganga Path in Patna on Tuesday. Bihar Police Headquarters has declared the area a temporary red zone. No drone fly zone for a total of 34 hours. Within an 18 kilometers radius of Sabhaya Taid War up to 3 kilometers in height. The use of drones, hot air balloons, paramotors, paragliders, powered hand gliders, and similar non-conventional flying objects is strictly prohibited. Patna administration has instructed the subdivision L officer S.D. additional कार्यक्रम मंत्रिमंडल सचिवालय बिहार सरकार ये अभी आयोजित किया जा रहा है, जिसमें एक भारतीय वायुसेना के सूर्य के एक्रोबैटिक टीम को परफॉर्म करेंगे। ये विजय दिवस के उपलक्ष्य पर कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा है वीर सिंह के विजय दिवस और साथ ही साथ 1957 की जो वीर शहीद की याद में सम्मान में जिला प्रशासन सभी आयोजन किया गया है। जिला प्रशासन ने सुरक्षा बैठने की सभी प्रकार की व्यवस्था की जा रही है, जो अभी पीएम साहब ने सभी लोग 22 तारीख को सभी विशेषकर जो हमारे छात्र छात्राओं भी 22 तारीख को आमंत्रित है और 23 तारीख को ऑफिशियल कार्यक्रम मेन कार्यक्रम 22 और 23 दोनों दिन एक ही 22 तारीख को रिहर्सल करते हैं और 23 तारीख को सभी लोग